मेरे साथ तो गाइस कैसे हो आप लोग। आशा करता हूँ आपकी मेरी पुरानी वीडियोस आपको पसंद आई होगी। और भाई कोई गलती हो जाए तो माफ़ कर देना यार। लेवल 3 का हेलमेट तो मिले तो बताइए। पहली बार मैं दिखा रहा हूँ अपना क्लासिक मोड। मतलब मैं अभी तक सिर्फ टीडीएम की वीडियो डालता था, आज मेरे पहली ध्यान बार से लिविक रुकना। की वीडियो डाल रहा हूँ। सुन सुन बंदे आ सुन, गए, बंदे आ गए। तो बंदे आगे आ देखते गई हैं है। क्या हाँ, होता है। ध्यान। तू तो बहुत पीछे है भाई। मैं 4x मिल गया भाई। डीपी चाहिए किसी को? हाँ मेरे को चाहिए, रुक जा रुक जा। Not bad. I have supplies. Wait, किसकी जगह never उठाऊं mind. यार। भाई मेरे को भी डीपी चाहिए। कहाँ पे नॉक करा? चलो तो सही मेरे साथ। थोड़ा तो विश्वास किया करो, थोड़ा साला मेरे पे। भाई कहाँ पे नॉक करा तूने? चलना बता रहा हूँ, सामने वाले घर में है देख। Enemy spotted. For real this time. Marked a location. मैं पीछे से घूम के जा रहा हूँ, कवर दे देना बस मेरे को। भाई 4x चाहिए किसी I को? have supplies. Wait, never mind. बे यार 6x ले गया यार। अरे कहाँ पे बंद है? आ गया मेरे पास, किल आ गया, किल आ गया, किल आ गया। रुक जा रुक जा रुक जा। भाई मेरे यहाँ पर आओ जल्दी। बंदे है कहाँ है यार? मैं वो दिख ही नहीं रहे हैं। भाई एक ही बंदा अकेले चल रहा है यार अभी तक मैंने। नहीं मेरे तो हो गए 4 मेरे तो। भाई 7 की 5 की सब हो गई। मार दिया क्या यार? मेरे को तो मारने दो। सही है भाई, सही है, बहुत मस्त मस्त गेम चल रहा है अभी तक तो। भगवान भगवान करे ऐसे ही चलता रहे ये गेम। तू क्या कर रहा है नरेश? वही तो बोला मैंने, क्या कर क्या रहा है तू? 4x फेंक दिया। भाई मैंने एक ही किल करा, मेरे को भी तो मारने दो बंदे। फाइव क्या हो पड़ी? 3x चलता है मस्त, 3x मस्त चलता है। मैं खुद ही डीपी पर 4x यूज करता हूँ भाई। 3 कभी 3x करके देखना,
कभी 3x यूज करके देखो। अरे करावा है रे, मेरे पास 3x 4x और 6x दोनों पड़ा है, तीनों पड़ा है। Let's go. ये कौन है भाई? एंडी का कैरेक्टर। भाई ये बंदा दिखे ना अपने को मार के कर दे वापस। Not bad. Ha! Let's get this show on the road. भाई 15 दिन और रुक जाओ, फिर मैं भी कार्लो ले लूंगा, फिर तो मजे ही मजे हैं। Not bad. भाई बस लेवल 3 का हेलमेट मिल जाओ यार एक ही। हम मरेंगे जब सारे चारों साथ ही मरेंगे। और गोलियां चल गई। Let's go. गाड़ी खड़ी है। Marked a location. भाई नॉक मार कर दिया। मेरे को। अगर मार दिया उसको, डायरेक्ट किल आया मेरे पास। भाई रुक जाओ, 7 की एमओ उठाने दो मेरे को। अबे बंदा है वहाँ पे। कहाँ पे? बढ़िया बढ़िया, बढ़िया, बहुत बढ़िया। Impressive. भाई मैंने भी वहाँ पे नॉक करा, मारा क्या? कोई किल करे। कोई बात नहीं, मारने गया था बंदा यार, मार दिया ना। एक बंदा एक को रिवाइंड दे रहा है, एक रिवाइंड दे रहा है उसको पीछे एक जना। हाँ नहीं, गाड़ी के पीछे वो देख, गाड़ी के पीछे। 6 किल हुआ यार, 6 किल। आशु के तो 6 किल हो गए। वो बंदा आ गया उसके पास। मार दिया, 7 किल कर दिया उसने। यही 7 बंदा किल कर मारा, दिए। चूतिया बंदा मारा। यहाँ बीच हो गया था ना, तो पता है, चलो मार दिया। जोन में जा, पहले जोन में जा। जोन आने वाला है, जोन आने वाला है, जल्दी। भाई भाई दोनों जोन में जाओ, हेल्थ बढ़ा। गाड़ी आ गई, रुक जा। अभी प्लेन में आया था ना जो प्री टॉप में जो बंदा, उसका टीम है, ठीक है। अबे क्या कर रहा है तू? 6x क्यों चला रहा है उसमें? हेल्थ तो बढ़ा पहले। अरे प्लेन में जो टॉप में आया था ना, उसका क्या नाम था, उसका टीम में दो दो रियल दूसरी गन निकाल, दूसरी गन निकाल, दूसरी गन निकाल। ओ भाई, दूसरी गन निकाल। अरे क्या कर रही है? उसका टीम आ गया। कोई नहीं, बढ़िया था फिर भी। अबे क्या, कौन सी गन से मार रहा है? डीपी थी ना?